क्या आपने कभी सोचा है कि ट्रेन में रेत क्यों डाला जाता है? दरअसल ट्रेन की पटरी जब गीली होती है या ट्रेन को किसी ढलान पर ऊपर की तरफ चढ़ना होता है तो पहिए स्लिप होने लगते हैं, जिससे निपटने के लिए ट्रेन के इस सैंड बॉक्स में सूखी रेत डाली जाती है। फिर जैसे ही व्हील स्लिप करते हैं तो ऑटोमेटिकली या मैनुअली ड्राइवर इस रेत को ट्रेन की पटरी पर रिलीज कर देता है, जिससे फ्रिक्शन बढ़ता है और पहिए स्लिप होना बंद हो जाते हैं। और तो और इमरजेंसी ब्रेक मारने पर ट्रेन को जल्दी से रोकने और डैमेज हुई ट्रेन की पटरी से निकलने के लिए इस रेत का इस्तेमाल किया जाता है।